कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे बस्ते बजा टी हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। हरि बोल हम हरे राम हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे राम, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। Thank you.
कृष्ण हरे कृष्ण हरे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna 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 Hare Hare Ram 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Thank you.
कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 Yeah.
ଖେଳା ଦୂର କାଟାଲେ ଆସିଯିବ ଆସିବ କେଉଁଠି ବୋଉ ମନା କରୁଛନ୍ତି ବଜାର କେଉଁଠି ବୋଉ ମନା କରୁଛନ୍ତି ତମ ପିଲାମାନେ ମୃଦ ଶିଖା हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम हरे राम Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Thank you.
हरे हरे राम हरे राम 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 हरे हरे Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare
hare hare hare ram hare ram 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 hare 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 krishna hare krishna Hare Krishna
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare. Hey, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare.
जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जन बलहा गुरुवर गोपी जन बलहाबर यशोदानंदन ब्रज जनरंजन यशोदानंदन ब्रज जनरंजन यमुना तेरा बन चाहिए यमुना तेरा बन चाहिए धाम कुंजा बिहारी धाम धाम कुंजा बिहारी गोपी जन बलहाम गुरुवर गोपी जन गोपी जन बलहाम गुरुवर यशोदानंदन ब्रज जनरंजन यशोदानंदन ब्रज जनरंजन यमुना तेरा बन यमुना तेरा बन जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी गोपी जन बलहाम गोपी जन बलहाम गिरिवर धारी
सदानंदन ब्रज जन रंगन यशोदानंदन यशोदानंदन ब्रज जन रंगन यमुना तीरा वनचारी यमुना तीरा वनचारी जय राधा माधव तुल्य बिहारी राधा माधव तुल्य बिहारी हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सीताराम लखन भक्त हनुमान सीताराम लखन भक्त हनुमान सीताराम लखन भक्त हनुमान
उसमें बहुत सारे ड्रामा भी होते थे भगवान से संबंधित। सन 1984 से 1989 के दौरान इस्कॉन कलकत्ता में आजीवन सदस्य विभाग के अध्यक्ष बने तथा मंदिर उपाध्यक्ष के पद में सेवा प्रदान की और विद्यार्थियों के लिए प्रचार कार्यक्रम आयोजित किए। जो युवा कार्यक्रम है वो वहाँ पे कलकत्ता में गुरु महाराज जी ने वहाँ पे एक सुचारू रूप से वहाँ पे उन्होंने स्थापना की। सन 1989 में महाराज जी उड़ीसा में प्रचार शुरू किए, मुख्य रूप से जवान और शिक्षित लोगों को जात कांचर थर्मल व अनुगुल जैसे औद्योगिक क्षेत्रों में उन्होंने जो युवा प्रचार और प्रचार आरंभ किया। सन 1990 में वो इस्कॉन भुवनेश्वर में गए जहां पर उन्होंने पहला युवा प्रचार कार्यक्रम शुरू किया। होम कार्यक्रम आयोजित किए, भगवान कपिल के जो शिक्षामृत जो ग्रंथ है उस पुस्तक को ओडिया में अनुवाद किया तथा नए मंदिर में विग्रह प्राण प्रतिष्ठा का कार्यभार भी संभाला। 1992 में वो इस्कॉन जुहू मुंबई में गए जहां वे आजीवन सदस्य विभाग के अध्यक्ष पद में सेवा प्रदान की, लाइफ मेंबर डायरेक्टर बने इस्कॉन जुहू में। सन 1991 में उन्होंने इस्कॉन गोवर्धन के अध्यक्ष के पद पर चुना गया तथा उन्होंने इस पद पर 2004 तक निरंतर सेवा की। लगभग 15 साल उन्होंने इस्कॉन गोवर्धन में उन्होंने अध्यक्ष के रूप में सेवा किया। सन 2003 में महाराज जी ने जो इस वर्ण का वर्ण आश्रम का जो सर्वश्रेष्ठ आश्रम होता है संन्यास आश्रम ग्रहण किया, और सन 2007 में वो दीक्षा गुरु के रूप में उन्हें सेवा भार सौंपा गया। सन 2001 के उपरांत से ही महाराज जी गुरु महाराज जी श्री कृष्ण की सेवा प्रांतीय सचिव मध्य एवं दक्षिणी उड़ीसा के पद पर कर रहे हैं। इसी दौरान उन्होंने भक्ति वरान बुक ट्रस्ट के लिए श्री चैतन्य चरितामृत का हिंदी में संपादन किया। ये बहुत बड़ा सेवा है कि हिंदी में चैतन्य चरितामृत जो पढ़ रहे थे उसमें कोई त्रुटियां थी बहुत ज्यादा, तो गुरु महाराज ने उसे पूरा अपना समय देकर एक एक शब्द को उसे शोधित करते हुए पूरा चैतन्य चरितामृत हिंदी में उन्होंने उसका संपादन किया। सन 2010 के उपरांत ही वो वृंदावन में रह रहे हैं, वो भक्ति शास्त्री में उत्तीर्ण हुए हैं तथा जीबीसी कॉलेज के द्वारा प्रस्तावित टीचर्स ट्रेनिंग कोर्स 1 तथा जोनल सुपरवाइजर कोर्स को भी सफलतापूर्वक पूरा किया है और गुरुनाथ भक्ति शास्त्री के टीचर भी हैं। उनके निरंतर प्रचार के कारण ही उड़ीसा के अनुगुल क्षेत्र में एक इस्कॉन केंद्र की स्थापना हो पाया है। उनके दिशा निर्देश पर यहाँ पे एक भव्य मंदिर का निर्माण काफी तीव्र गति से चल रहा है। गुरु महाराज जी पूरे भारत तथा विदेशों में प्रचार करने के लिए निरंतर भ्रमण करते रहते हैं। वे उड़िया हिंदी अंग्रेजी तथा बंगाली भाषा में प्रवचन करते हैं। वे अपने जगन्नाथ कथा और महाप्रभु चैतन्य महाप्रभु और कृष्ण कथा के लिए काफी विख्यात हैं। तो ये संक्षिप्त विवरणी मैंने गुरु महाराज के बारे में कहा। तो आइए, आज हमारा परम सौभाग्य है कि भगवान रामचंद्र जी का जो मधुर कथा है आज हम श्रवण करेंगे गुरु महाराज जी के श्रीमुख से। तो आइए उन्हें अनुरोध करेंगे, निवेदन करेंगे, एक बार जोर से हरे कृष्ण महामंत्र करते हुए उनको स्वागत करेंगे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। और आप सभी का भी बहुत बहुत स्वागत है इस बार अनुरोध में जो अनेक अनेक जगहों से आए हैं, सभी को इस कौन अंगुल की ओर से राम राम। सभी सब अपने मोबाइल फोन्स को साइलेंट मोड में वाइब्रेशन या बंद कर लीजिए ताकि एक घंटे के लिए लगभग हम भगवान का जो राम जी का कथा आनंद के साथ श्रद्धा के साथ श्रवण करेंगे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण।
ओम अज्ञानतिमिरंधस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपगदामयं ददाति सपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवंश श्रीरूपं सग्रजातं सगणरघुनाथ नितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादां सगणललिता श्रीविशाखान्वितं च। हे कृष्णकरुणासिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकाकान्त राधाकान्त नमस्तुते। सप्तकञ्चन गौरङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी विषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नम्ने गौरतिशे नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 आज यहाँ पर उपस्थित भक्त सज्जन वृंद और मातृवृंद, आज भगवान श्री राम का आविर्भाव दिवस है, तो भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्ण ने
भारतीय जनजीवन को बहुत प्रभावित किया है। भगवान श्री कृष्ण लीला पुरुषोत्तम के रूप में प्रसिद्ध है, क्योंकि भगवान कृष्ण ने भगवान के रूप में उन्होंने बहुत सारी लीलाएं की हैं। और भगवान श्री रामचंद्र मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में उन्होंने भगवान होते हुए भी मनुष्य की लीलाएं की हैं। और संसार में मर्यादाओं का स्थापन किया है। तो भगवान श्री रामचंद्र एक आदर्श पुत्र के रूप में, एक आदर्श पिता के रूप में, एक आदर्श भ्राता के रूप में और एक आदर्श राजा के रूप में और एक आदर्श पति के रूप में उन्होंने आदर्श स्थापित किया है। इसलिए भारतीय जनजीवन में भगवान रामचंद्र को एक आदर्श के रूप में माना जाता है। वे मर्यादाओं की स्थापना करते हैं कि पिता को, पति को, भ्राता को, राजा को और पुत्र को कैसा व्यवहार करना चाहिए। भगवान रामचंद्र ने अपने जीवन में उसको उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किया है। तो भगवान श्री रामचंद्र का जो आविर्भाव ये एक महत्वपूर्ण है, क्योंकि भगवान रामचंद्र के जीवन से हम प्रेरणा प्राप्त होते हैं कि किस प्रकार हम समाज में, परिवार में एक आदर्श जीवन यापन कर सके। तो भगवान रामचंद्र जो त्रेता युग में अवतरित हुए थे और भगवान रामचंद्र के जीवन चरित्र जो है इसको वाल्मीकि ने सर्वप्रथम उन्होंने उनके जीवन चरित्र की रचना की और उसके पश्चात बहुत सारे कवियों ने प्रांतीय भाषाओं में भगवान रामचंद्र के जीवन चरित्र का उल्लेख किया है रामायण के रूप में। किंतु वाल्मीकि रामायण ये मूल रामायण माना जाता है और वाल्मीकि को आदि कवि भी कहा गया है और वाल्मीकि रामायण को आदि काव्य भी कहा गया है। तो महर्षि वाल्मीकि जो कि एक दिन भगवत वे अपने आश्रम में बैठे हुए थे और कुछ शिष्य लोग उनके साथ थे और उनके शिष्यों में भरद्वाज मुनि ये प्रधान शिष्य थे वाल्मीकि के। तो उसी समय नारद मुनि जो भगवान का गुणगान करते हुए त्रिलोक में भ्रमण करते रहते हैं अपनी बिना बजाते हुए भगवान का गुणगान करते हुए, ये नारद मुनि त्रिलोक में भ्रमण करते रहते हैं
और उसी क्रम में वो वाल्मीकि मुनि के आश्रम में आकर पहुंचे। तो जब नारद मुनि वाल्मीकि के आश्रम में पहुंचे और वाल्मीकि जी ने देखा नारद मुनि को कि देवर्षि नारद उनके आश्रम में आए हुए हैं, तो तुरंत वो खड़े होकर उनका सम्मान किया, उनको आसन प्रदान किया और उनके चरण को जल से धोया। और इस प्रकार नारद मुनि को उपयुक्त आसन देने के पश्चात वाल्मीकि मुनि उनके चरणों के नीचे बैठकर उनसे प्रश्न किया। भगवान के बारे में सोच रहे थे और ध्यान कर रहे थे, तो उनके मन में आया कि ऐसा कोई महापुरुष क्या अभी इस संसार में उपस्थित है। इसलिए उन्होंने नारद मुनि से प्रश्न किया, क्योंकि नारद मुनि त्रिलोक में भ्रमण करते रहते हैं और त्रिलोक का समाचार उनसे व्यक्ति प्राप्त हो सकता है। तो वाल्मीकि मुनि ने प्रश्न किया इसलिए नारद मुनि से, कौन संप्रतम देशे गुणवान कस्य वीर्यः धर्मज्ञस्य कृतज्ञस्य सत्यवाचो दृढ़कृतः। तो वाल्मीकि मुनि ने प्रश्न किया, ये मुनिश्रेष्ठ देवर्षि नारद, आप कृपा करके हमें ये बताइए कि अब इस समय संप्रतम इस समय इस लोक में ऐसा कोई व्यक्ति है जो समस्त सद्गुणों से संपन्न हो, जो परम वीर्यशाली या शक्तिशाली हो, जो परम धर्मज्ञ हो, धर्म के ज्ञाता हो, और जो उपकार पाने पर कृतज्ञता व्यक्त करता है और सदा सर्वदा जो सत्य वचन बोलता है और जो अपने कर्तव्य में दृढ़ व्रत हो, ऐसा कोई व्यक्ति संसार में क्या अभी उपस्थित है। ऐसे वाल्मीकि मुनि ने संसार में जितने सर्वश्रेष्ठ गुण हैं व्यक्ति में होना चाहिए, ये सभी के बारे में पूछा कि ऐसा कोई व्यक्ति हो जिसमें ये सारे गुण उपस्थित हो। ये वाल्मीकि मुनि का प्रश्न था। तो जब नारद मुनि से वाल्मीकि मुनि ने ऐसा प्रश्न किया, तो नारद मुनि परम प्रसन्न हुए इन प्रश्नों को सुनकर, क्योंकि कोई साधारण मनुष्य में ये सारे गुण एक साथ दृष्टिगत तो नहीं होते। संसार में हम देखते हैं इस व्यक्ति में कोई एक अच्छा गुण हो सकता है और उसमें दूसरे बुरे गुण भी हो सकते हैं, दूसरे व्यक्ति में उसी प्रकार कोई दूसरा गुण हो सकता है और कुछ बुरे गुण हो सकते हैं। तो संसार में हम देखते हैं कि व्यक्ति में कुछ अच्छा गुण और कुछ बुरा गुण होता है। ऐसा कोई व्यक्ति या मनुष्य नहीं है जो सारे दुर्गुणों से मुक्त और सारे गुणों से संपन्न। किंतु वाल्मीकि मुनि ऐसे व्यक्ति के बारे में सुनना चाह रहे थे
नारद मुनि से, जो सर्वगुण संपन्न हो, उसमें कोई बुराई ना हो, तो नारद मुनि ने वाल्मीकि के प्रश्न को सुनकर उन्होंने उत्तर दिया, परम प्रसन्न होकर उत्तर दिया। तो उन्होंने कहा कि अब इस संसार में एक व्यक्ति है जो सर्वगुण संपन्न है और जो व्यक्ति सभी के लिए आदर्श है और उनका नाम है श्री राम। जय श्री रामचंद्र भगवान की। तो भगवान श्री राम ऐसे व्यक्ति हैं जो सर्वगुण संपन्न, वे धर्मज्ञ हैं, कृतज्ञ हैं, समस्त गुणों के भंडार हैं और दृढ़ व्रत जो करने के लिए निश्चय करते हैं उसको अवश्य करते हैं, अपने व्रत में दृढ़ है और सत्यसंध है, अपने वचन की सत्यता को सदा सर्वदा रक्षा करते हैं। ने बताया है अपने रामचरितमानस में कि रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। तो ये रघुवंश की रीति है। स्कूल में भगवान रामचंद्र आविर्भूत हुए थे, उनकी रीति है, उनकी मर्यादा है कि वो प्राण त्याग देंगे किंतु वचन को कभी नहीं त्यागेंगे, अपने वचन का सदा सर्वदा पालन करें। तो भगवान रामचंद्र ऐसे कुल में आविर्भूत हुए, रघुकुल में, रघुवंश में, और ऐसे कहा जाता है कि भगवान रामचंद्र रघुवंश में उत्पन्न हुए, सूर्य वंश में उत्पन्न हुए या इक्ष्वाकु वंश में उत्पन्न हुए। तो ये सब सूर्यवंशी राजा महाराज रघु इक्ष्वाकु सूर्य वंश में ये राजा से प्रसिद्ध हुए हैं। तो सूर्य वंश में भगवान रामचंद्र आविर्भूत हुए और वही भगवान रामचंद्र नारद ने वाल्मीकि मुनि को बताया कि वे अभी अयोध्या में राज्य शासन कर रहे हैं, जो सर्वगुण संपन्न है अभी राज्य शासन कर रहे हैं। तो नारद मुनि ने वाल्मीकि मुनि के समक्ष भगवान रामचंद्र के सारी जन्म से लेकर सारी लीलाओं का वर्णन किया और इस प्रकार नारद मुनि महर्षि वाल्मीकि को भगवान रामचंद्र के बारे में बताकर वो वहाँ से फिर अपने गंतव्य मार्ग में चले गए। तो नारद मुनि से भगवान रामचंद्र के बारे में श्रवण करके गए, परम प्रसन्न हुए और वो सोच रहे थे कि भगवान रामचंद्र जो मर्यादा पुरुषोत्तम है, सर्वगुण संपन्न है, उनके संबंध में एक काव्य की रचना करना हमारे लिए ये बहुत अच्छा होगा, जिससे कि सारा जगत भगवान रामचंद्र के बारे में
ज्ञान प्राप्त होंगे और उनके आदर्श का अनुसरण करें। तो इस प्रकार वाल्मीकि मुनि स्वस्थ रहे थे कि भगवान रामचंद्र के संबंध में एक काव्य रचना करने के लिए, और यह सोचकर वो गए अपने आश्रम के निकट। तमसा नदी प्रवाहित हो रही थी और वाल्मीकि मुनि का आश्रम तमसा नदी के तट पर था। तो वाल्मीकि मुनि अपने शिष्य भरद्वाज को साथ लेकर वो तमसा के तट पर गए, और जब वहाँ स्नान करने के लिए प्रस्तुत हो रहे थे वाल्मीकि मुनि, तो उस समय उन्होंने एक दृश्य देखा। उनकी तमसा नदी के तट पर ये घन जंगल था, और जंगल में एक वृक्ष के ऊपर एक कंस मिथुन, कंस पक्षी, ये पुरुष और मादा पक्षी, ये दोनों बैठे हुए थे वो वृक्ष के ऊपर, और ये लोग मैथुन में मग्न थे। तो जब वाल्मीकि मुनि ने देखा कंस मिथुन आनंद में ये लोग कुछ शब्द कर रहे हैं और मैथुन में मग्न है, तो उस समय कोई एक व्याध, एक छिपे हुए स्थान से उन्होंने बाण छोड़ा, और जो पुरुष क्रंश पक्षी था उसके बाण पुरुष क्रंश पक्षी के की छाती को भेद किया, और चित्कार करते हुए वो क्रंश पक्षी वो नीचे गिर पड़ा, और उसके जहाँ बाण विद्ध हुआ था उसका शरीर वहाँ से रक्त निकल रहा था, और उसका सारा शरीर रक्त से भीग गया था और वो छटपटा रहा था। तो ये दृश्य देखकर जो मादा कंस पक्षी था वो व्याकुल होकर वो रोने लगा, चित्कार करने लगा। तो कुछ समय पहले जो दो कंस पक्षी मैथुन का आनंद ले रहे थे, कभी उन लोगों ने सोचा नहीं था कि परवर्ती मुहूर्त में मृत्यु आकर उनमें से एक को ग्रास करे। अब उनमें से एक पक्षी मृत्यु द्वारा कवलित है, मृत्यु ग्रास कर रही है, और दूसरा कंस पक्षी व्याकुल होकर वो चित्कार कर रहा है, रो रहा है। तो वाल्मीकि मुनि इस दृश्य को देख रहे थे कि थोड़े समय पहले इस प्रकार ये दोनों कंस पक्षी आनंद में मग्न थे, अब उनका आनंद दुख में परिवर्तित हो गया, और यही भौतिक संसार का नियम है। भौतिक संसार में सुख और दुख ये एक के बाद एक आता रहता है। अभी सुख है तो दूसरे मुहूर्त में दुख आ जाता है, दुख के बाद फिर सुख आता है, ये भौतिक संसार। तो वाल्मीकि मुनि इस दृश्य को देखकर एक तो उनके हृदय में
दोनों प्रंस पक्षी के बारे में करुणा उत्पन्न हुई, दया आ गई उनके ऊपर। और जो व्याध था जिसने एक प्रंस पक्षी को बाण से विद्ध किया था, उसके ऊपर वाल्मीकि मुनि का क्रोध आ गया। तो क्रौंच पक्षी के प्रति करुणा हृदय में दया और व्याप के प्रति क्रोध। इस व्याप ने इन दोनों के मिलन में जो आनंद, उसमें उसने बाधा पहुंचे और एक की हत्या कर दी, एक का वध कर दिया। करुणा और क्रोध, ये दोनों भाव वाल्मीकि मुनि के हृदय में परिव्याप्त हो गया। और उस अवस्था में उसने व्याध को श्राप दे दिया। तो वाल्मीकि मुनि ने उस व्याध को श्राप देते हुए कहा कि हे व्याध, मा प्रतिष्ठातमगमन शाश्वती समा जत्क्रम च मिथुना देख अवधि काम मोहि। तो वाल्मीकि मुनि ने कहा कि हे व्याध, तुमने जो कार्य किया है आनंद में मग्न थे और तुमने उनके आनंद में बाधा उत्पन्न की और एक का वध कर दिया, इसलिए हे व्याध, तुम्हें जीवन में कभी शांति प्राप्त नहीं होगी। तो ये श्राप दे दिया वाल्मीकि मुनि ने उस व्याध को। किंतु श्राप देने के उपरांत वाल्मीकि मुनि सोच रहे थे कि मैंने जो श्राप दिया इस व्याध को, क्रोध का वशीभूत होकर एक ऋषि मुनि होने के नाते हमें अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करना था। जो साधु महात्मा होते हैं, मुनि ऋषि होते हैं, उनका प्रथम कर्तव्य होता है अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करना। जब व्यक्ति अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण नहीं करता है, तब वो भगवान का ध्यान नहीं कर सकता। जो इंद्रियों का वशीभूत होता है, वो भगवान का ध्यान कभी नहीं कर सकता। इसलिए मुनि ऋषियों का अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करना ये सर्वप्रथम आवश्यकता होती है। तो वाल्मीकि मुनि सोच रहे थे कि हमें अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखना था, किंतु इसके विपरीत मैं स्वयं इंद्रियों का वशीभूत हो गया, क्रोध का वशीभूत हो गया। जो काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद और मात्सर्य, ये मनुष्य के चीर शत्रु। और व्यक्ति जब इनका वशीभूत हो जाता है, तो वो आध्यात्मिक मार्ग में कभी आगे नहीं बढ़ सकता। इसलिए इन पर नियंत्रण रखना, ये कोई इसके पीछे एक महान उद्देश्य है। वाल्मीकि मुनि अपने शिष्य भरद्वाज से कह रहे थे कि मैंने जो श्लोक का उच्चारण व्याध को श्राप देने के लिए जो वाक्यों का उच्चारण किया, ये पहले श्लोक नहीं था, श्लोक के रूप में नहीं था,
किंतु जब वाल्मीकि मुनि ने ये श्राप को उच्चारित किया तो अपने आप ही एक श्लोक बन गया। वाल्मीकि मुनि के शोक से ये एक श्लोक बन गया। तो वाल्मीकि मुनि अपने वचन पर ये चिंतन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमने जो ये चार पदों वाला वाक्य का उच्चारण किया इसमें हर चरण में आठ आठ अक्षर हैं, तो ये इससे ये एक श्लोक बनता है, एक पद बनता है, क्योंकि पद्य में ये समान अक्षर रहते हैं, एक चरण दूसरा चरण तीसरा चौथा समान अक्षर रहते हैं। तो वाल्मीकि मुनि ने सोचा कि हमारे अज्ञान सार में हमने जानबूझ करके ऐसा पद नहीं बना, ये अपने आप हमारे मुख से निकला, तो ये एक श्लोक बन गया है हमारी करुणा के कारण, शोक के कारण, और इसमें आठ आठ अक्षर हैं। तो वाल्मीकि मुनि बहुत प्रसन्न हुए कि हमारे मुख से अज्ञान सार में एक श्लोक निकल गया, एक पद निकल गया। तो ये सृष्टि का ये प्रथम पद हो सकता है। ब्रह्मा जी प्रथम कवि है जो भगवान के मुख से ज्ञान प्राप्त होकर वेदों की रचना की है, किंतु काव्य की सृष्टि करने के लिए श्री वाल्मीकि जी ने जो श्लोक उच्चारण किया पहली बार, तो इससे वाल्मीकि मुनि ने भगवान रामचंद्र के बारे में, रामायण के बारे में ये महाकाव्य की रचना है। तो वाल्मीकि मुनि जब अपने श्लोक जो निकला उनके मुख से उस पर आश्चर्यचकित हो रहे थे और अपने शिष्य भरद्वाज से बताया भी, और फिर पुनः तमसा नदी में स्नान करने के उपरांत वाल्मीकि मुनि अपने आश्रम में लौट आए और जब अपने शिष्यों के साथ वाल्मीकि मुनि बैठे हुए हैं अपने आश्रम में और इस श्लोक पर चिंतन कर रहे हैं कि ये कैसे निकला मेरे मुख से, जिससे कि आगे चलकर काव्य की रचना हो सकती है, तो उसी समय ब्रह्मा जी अपने हंस वाहन पर स्थित होकर वहाँ उपस्थित हुए। तो ब्रह्मा जी को देखकर वाल्मीकि मुनि खड़े हो गए, उनको प्रणाम किया, तो ब्रह्मा जी ने वाल्मीकि मुनि से कहा कि वाल्मीकि तुम्हारे मुख से अचानक जो श्लोक निकला है उसके लिए तुम्हें आश्चर्य होने का कोई कारण नहीं, मैं स्वयं तुम्हारे मुख में बैठकर ये श्लोक कहलाया, ये मेरा ही श्लोक है, तुमने केवल उच्चारण किया है इसका। और मैं चाहता हूँ कि तुम इस प्रकार श्लोकों के माध्यम से भगवान रामचंद्र के जीवन चरित्र का वर्णन करो,
भगवान रामचंद्र के जीवन चरित्र की रचना करना, जिससे कि सारे संसार में भगवान रामचंद्र का यश परिव्याप्त होगा, सब लोग जानेंगे भगवान रामचंद्र के बारे में, और इस प्रकार सारे संसार में भगवान रामचंद्र की पूजा होगी, लोग उनके आदर्श का पालन करें। और तुम इसके लिए कोई चिंतित मत होना, मैं तुम्हारे हृदय में बैठकर तुम्हें स्फुरित करूँगा भगवान रामचंद्र के, उनकी लीलाओं के संबंध में ये रामायण रचना करने के लिए। तो ये कहकर ब्रह्मा जी चले गए और वाल्मीकि बहुत आश्वस्त हुए कि नारद मुनि ने पहले तो सुनाया था भगवान राम की लीलाओं के बारे में, अब स्वयं ब्रह्मा जी उनको आदेश दे रहे हैं रामायण की रचना करने के लिए। तो वाल्मीकि मुनि अब रामायण की रचना करने के लिए वो बैठे और वो ध्यान में भगवान रामचंद्र की सारी लीलाओं का दर्शन किया वाल्मीकि मुनि। ब्रह्मा जी की कृपा से भगवान रामचंद्र की सारी लीलाओं का दर्शन वाल्मीकि मुनि ने किया अपने हृदय, और भगवान रामचंद्र की लीलाओं की रचना करने लगे काव्य के रूप में। इसलिए उन्होंने जो रामायण की रचना की इसको आदि काव्य कहा गया। वाल्मीकि मुनि काव्य रचना करने के उपरांत उन्होंने सोचा कि मैंने भगवान रामचंद्र की लीलाओं के बारे में जो काव्य की रचना की है, रामायण की रचना की है, इसको जब तक लोग नहीं सुनेंगे तो भगवान रामचंद्र की लीलाओं के बारे में लोगों को कैसे पता चलेगा, इसलिए लोगों को सुनने की आवश्यकता। किंतु लोगों को कौन सुनाएगा? तो वाल्मीकि मुनि ने सोचा कि यदि मैं ये पूरे रामायण काव्य को किसी को शिक्षा दे सकता हूँ, कोई इसको सीख जाएगा और ज्ञान करेगा बिना यंत्र के साथ, ये रामायण काव्य को ज्ञान करेगा, तो ये सरलता पूर्वक सारे संसार में रामायण का प्रचार हो जाए। क्योंकि वाद्य और गायन ये दोनों साथ साथ चलने से ये श्रुति मधुर होगा और लोग इस रामायण को सुनना पसंद करें और सभी इसको स्मरण रख सकें, और इससे चारों ओर भगवान रामचंद्र की लीलाओं का प्रचार हो। ये सोचकर वाल्मीकि मुनि ने सोचा कि पहले मैं ये रामायण की शिक्षा किसको दूं, जो इसको कंठस्थ करेगा, पूरा रामायण इसको कंठस्थ करेगा। और रामायण में, वाल्मीकि रामायण में 24,000 श्लोक है, 24,000 श्लोक को कंठस्थ करना, तब जाकर कोई रामायण का गान कर सकेगा। तो इस प्रकार जब वाल्मीकि मुनि सोच रहे थे तो उसी समय सीता जी के जो पुत्र, क्योंकि सीता जी उस समय वाल्मीकि के आश्रम में रह रही, क्योंकि भगवान रामचंद्र ने
उस धोबी की लांछना पर निष्कलंक है, फिर भी प्रजानुरंजन के लिए भगवान रामचंद्र ने सीता जी को गर्भवती अवस्था में निर्वासन दंड दे दिया और लक्ष्मण जी सीता जी को लेकर छोड़ आए थे वाल्मीकि आश्रम के पास। तो सीता जी वाल्मीकि आश्रम में रहने लगी और वहीं पर लव कुश का जन्म भी हुआ और वाल्मीकि मुनि स्वयं लव कुशों की शिक्षा का दायित्व वहन किया, उनको सिखा रहे सारे थे वाल्मीकि मुनि। और लव कुश क्योंकि भगवान रामचंद्र के पुत्र थे इसलिए उनकी स्मरण शक्ति बहुत प्रखर थी, जो एक बार सुनते थे याद कर लेते थे। तो उसी समय जब वाल्मीकि मुनि सोच रहे थे कि मैं किसको रामायण की शिक्षा दूं, उसी समय लव कुश दोनों आकर वाल्मीकि मुनि के चरणों में दोनों ने प्रणाम किए, क्योंकि ये आश्रम की रीति थी, प्रथा थी कि शिष्य वर्ग स्नान करने के उपरांत आकर गुरु के चरणों में प्रणाम करते हैं, यह प्रतिदिन की प्रथा। तो लव कुश आकर दोनों ने प्रणाम किया वाल्मीकि मुनि के चरणों में। तो जब वाल्मीकि मुनि ने लव कुशों को देखा, क्योंकि वो सोच रहे थे किसको रामायण की शिक्षा देंगे, जब लव कुशों को देखा तो वाल्मीकि मुनि के मन में आया कि यही दोनों इस रामायण को कंठस्थ कर सकते हैं और ज्ञान भी कर सकते हैं, क्योंकि लव कुश दोनों जिस प्रकार युद्ध विद्या में कुशल थे उस प्रकार ज्ञान विद्या में भी कुशल थे और उनकी स्मरण शक्ति तीव्र थी, प्रखर थी। तो वाल्मीकि मुनि ने लव कुश दोनों को पूरा रामायण सिखाया, तो वाद्य यंत्र के साथ गान करते हुए लव कुश दोनों ने पूरा रामायण को गाना प्रारंभ किया और उनका कंठस्थ हो गया रामायण। तो ये लव कुश सर्वप्रथम मुनियों की सभा में ये पूरा रामायण, पूरे रामायण की कथा सुनाए मुनियों, ऋषियों को और ब्राह्मणों। तो उनके मुख से पूरी रामायण की कथा सुनने के उपरांत मुनि ऋषिगण और ब्राह्मणगण बहुत प्रसन्न हो गए और लव कुश को आशीर्वाद प्रदान किया। तो इस प्रकार लव और कुश केवल मुनियों की सभा में नहीं या ब्राह्मण की सभा में नहीं, ये वाल्मीकि मुनि के आश्रम से निकलकर सारे राज्य में ये एक जनपद से दूसरे जनपद में जाकर ये वाद्य यंत्र के साथ पूरे रामायण की गान करते हुए भ्रमण करने लगे और जहाँ कहीं भी लव कुश जाते थे तो बहुत सारे लोग एकत्रित हो जाते थे उस स्थान पर जहाँ लव कुश गान करते थे रामायण का, और सभी लोग लव कुश की प्रशंसा करते थे। ये बालक द्वय पूरे रामायण को कंठस्थ करते हुए गान
कंठ से गायन कर रहे थे और ये वाद्य बजाते हुए गायन कर रहे थे तो बहुत श्रुति मधुर हो रहा था, तो सारे लोग प्रशंसा करने लगे लव से। और ये समाचार भगवान रामचंद्र के दरबार में पहुंचा। जब लव कुश अयोध्या में, अयोध्या के नगर में भगवान रामचंद्र का, भगवान रामचंद्र की लीलाओं का गान कर रहे, पूरे रामायण का गान कर रहे, तो ये समाचार भगवान रामचंद्र के पास पहुंचा। तो भगवान रामचंद्र ने स्वयं सुना लव कुश के मुख से, तो उनको निमंत्रित किया अपने राजभवन में। और भगवान रामचंद्र, इन मुनि कुमारों को जब भगवान रामचंद्र ने देखा तो उन्होंने देखा कि ये दोनों मुनि कुमार मुनियों के वेश में हैं, किंतु उनके शरीर के लक्षण से पता चलता था कि ये कोई क्षत्रिय संतान। तो भगवान रामचंद्र आश्चर्यचकित हुए कि ये कोई क्षत्रियों के संतान, क्षत्रिय का संतान और मुनि के वेश में, और इतना तो भगवान रामचंद्र ने उनको बुलाया अपने राजभवन में। और उन्होंने भरत, शत्रुघ्न, लक्ष्मण उनको बताया, ये जो दोनों राजकुमार आए हुए हैं ये तो मुनि के वेश में हैं, किंतु इनके शरीर में क्षत्रिय का चिन्ह है, क्षत्रिय का लक्षण। और राजभवन में भगवान रामचंद्र की सभा में ये लव कुश दोनों ये रामायण का गान करने लगे। तो इस प्रकार रामायण का चारों ओर प्रचार हुआ, भगवान राम के जीवन चरित्र का प्रचार हुआ। तो जब लव कुश गान कर रहे थे तो ये पहले लव कुश अयोध्या नगरी के बारे में, क्योंकि रामायण वहीं से प्रारंभ होता है, अयोध्या नगरी का वर्णन आता है, तो वहीं से लव कुश ने प्रारंभ किया रामायण का गान। तो गान में वो कहते हैं कि किस प्रकार अयोध्या नगरी ये 96 मील नगरी की लंबाई थी, अयोध्या नगरी की लंबाई 96 मील और चौड़ाई 24 मील। तो अयोध्या नगरी इतनी विशाल नगरी थी। तो ये कोसल प्रदेश में है ये अयोध्या नगरी बसी हुई थी, और ये अयोध्या नगरी बहुत प्राचीन नगरी थी। एक कौशल देश में वैवस्वत मनु ने इस नगरी को बसाया था, अयोध्या नगरी। और इस अयोध्या नगरी में चारों ओर उसके प्राचीर बने हुए थे, और ये सरयू नदी के किनारे पर बसी हुई थी अयोध्या नगरी। आज भी अयोध्या सरयू नदी के किनारे पर है। और इस नगरी में बहुतल प्रासाद,
सात मंजिल के प्रसाद, तो उस समय इस सात मंजिल के प्रसाद राजपथ के दोनों ओर सुशोभित हो रहे थे और एक जैसे लग रहे थे, एक वर्ण और एक प्रकार का डिजाइन जैसे ये प्रसाद। और जो तोरण बने हुए थे गेट अयोध्या नगरी के, इस मार्बल के गेट थे और उसमें तरह तरह के मणि मुक्ता आदि उस गेट में लगे हुए थे। और अयोध्या नगरी का राजपथ इस सुभाषित जल से सिंचित हो रहा था। और तरह तरह के लोग और पशु पक्षी इस अयोध्या नगरी में निवास कर रहे थे। और इस अयोध्या नगरी के राजा थे महाराज दशरथ। तो महाराज दशरथ यद्यपि अत्यंत वैभवशाली थे और उनके राज्य में सारी प्रजा सुखपूर्वक जीवन निर्वाह कर रही थी, महाराज दशरथ के राज्य में कोई दुख कष्ट नहीं था, उनका राज्य इतना सुशासित था कि किसी प्रकार का दुख कष्ट नहीं था। तो प्रजा अत्यंत सुखपूर्वक जीवन निर्वाह कर रही थी। किंतु महाराज दशरथ के मन में एक बहुत बड़ा दुख था। क्या दुख था? कि महाराज दशरथ की कोई संतान नहीं। यद्यपि महाराज दशरथ की एक संतान थी, एक कन्या जिनका नाम था शांता, और उस कन्या को महाराज दशरथ ने महाराज रोमपद जो उनके बंधु थे, महाराज दशरथ के बंधु थे महाराज रोमपद, उनकी भी कोई संतान नहीं थी, इसलिए महाराज दशरथ ने अपनी कन्या शांता को महाराज रोमपद को दे दिया दत्त पुत्री के रूप में। तो महाराज दशरथ इसलिए चिंतित थे कि उनका कोई पुत्र संतान नहीं, क्योंकि एक राजा के लिए पुत्र संतान होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि उनके उत्तराधिकारी के रूप में राज्य शासन के लिए राजा का पुत्र होना ये बहुत आवश्यक है। इसलिए महाराज चिंतित दशरथ चिंतित थे कि उनका कोई पुत्र नहीं था जो उनके बाद राज्य शासन कर सकता है। तो महाराज दशरथ ने एक दिन राजसभा में बैठे हुए वो चिंतित थे और उन्होंने अपने पात्र मंत्रियों को बुलाया और उसके साथ साथ उनके जो पुरोहित थे ब्राह्मण पुरोहित और विशेष रूप से मुनि वशिष्ठ जो उनके राज पुरोहित थे उनको बुलाया अपने राजसभा और इन सभी को बुलाकर महाराज दशरथ ने कहा कि हे ब्राह्मणगण, यद्यपि मेरे राज्य में कोई सुख समृद्धि का अभाव नहीं है,
फिर भी एक चिंता मुझे बहुत दिनों से सता रही, और वो चिंता है कि मेरा कोई पुत्र संतान नहीं है, जो कि मेरे उत्तराधिकारी के रूप में राज्य शासन कर सकता है। इसलिए मैं सोच रहा हूं कि मैं एक अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान करूंगा, जिससे मेरे पाप के कारण जो मुझे पुत्र प्राप्ति नहीं हुई है, क्योंकि व्यक्ति का कुछ पाप कर्म रह जाता है जिसके कारण व्यक्ति अपुत्रिक होता है, तो महाराज दशरथ ने सोचा कि मेरा कुछ पाप कर्म रह गया है जिसके कारण मैं अभी तक अपुत्रिक हूँ, मेरा पुत्र संतान नहीं है, इसलिए मैं अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान करके अपने पापों से मुक्त होऊंगा, जिससे कि मैं पुत्र प्राप्ति के लिए तो जब महाराज दशरथ अपने पात्र मंत्री और पुरोहित वर्ग वशिष्ठ मुनि के सामने ये प्रस्ताव रख रहे थे, तो वशिष्ठ मुनि और दूसरे पुरोहितों ने तथा पात्र मंत्रियों ने महाराज दशरथ के प्रस्ताव को सहर्ष स्वीकार किया। उन लोगों ने कहा कि आप महाराज, आप जो सोच रहे हैं अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान करने के लिए, ये सर्वथा आपके लिए उचित ही है, इसलिए आप प्रयास तुरंत प्रारंभ कीजिए। तो महाराज दशरथ ने अपने मंत्रियों को बुलाकर अश्वमेध यज्ञ का आयोजन करने के लिए आदेश दिया। तो महाराज दशरथ ने अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान से पहले, जैसे कि अश्वमेध यज्ञ का विधान है कि एक यज्ञ अश्व को छोड़ा जाता है, जो यज्ञ अश्व सारे विश्व में भ्रमण करता है, और कोई भी राजा यदि यज्ञ अश्व को पकड़ लेता है देता है, तो यज्ञ अश्व के साथ जो सैनिक या सेना लोग चलते हैं तो उस राजा को पराजित करके उस अश्व को छुड़ा कर लाते हैं, और वो राजा महाराज दशरथ का दशरथ की अधीनता स्वीकार करता है। तो यज्ञ अश्व सारे विश्व में भ्रमण करने लगा, और एक वर्ष लगा यज्ञों से लौट कर आने में। इसके बीच महाराज दशरथ ने अश्वमेध यज्ञ की प्रस्तुतियां प्रारंभ कर दी थी। उन्होंने समस्त राजा महाराजाओं को बुलाया, क्योंकि महाराज दशरथ सम्राट थे, सारे पृथ्वी के सम्राट, और बहुत सारे राजा महाराजा लोग उनके अधीन शासन करते थे। तो महाराज दशरथ ने सारे राजा महाराजाओं को बुलाया अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान के लिए, मुनि ऋषियों को निमंत्रण दिया, और उनके रहने के लिए और खाने पीने के लिए सारी व्यवस्थाएं भी थी। जितने राजा महाराज लोगों को निमंत्रण दिया गया था सभी के लिए अलग से अस्थाई राजप्रसाद बनाया गया, जिससे कि राजा लोग वहाँ रहने में उनको कोई कष्ट न हो, मुनि ऋषियों को रहने के लिए कोई कष्ट न हो, तो उनके उनकी आवश्यकता के अनुरूप उन्होंने पूरा राजभवन
आश्रम आदि बनाए और सरयू नदी के उत्तर तट पर ये अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान का स्थल चुना गया। तो उस यज्ञ स्थल के आसपास ये सब राजा महाराजों के लिए मुनि ऋषियों के लिए ये बनाया गया सब निवास स्थल। तो जब ये सब आयोजन चल रहा था तो महाराज दशरथ के जो प्रधानमंत्री थे महाराज दशरथ को एकांत में लेकर उन्होंने कुछ सूचना प्रदान की। तो सुमंत्र ने महाराज दशरथ से कहा कि महाराज आप अभी जो अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान करने जा रहे हैं इसके संबंध में हमने कुछ भविष्यवाणी श्रवण की और ये भविष्यवाणी हम और किसी से नहीं स्वयं सनत कुमार जी के मुख से हमने श्रवण किया। तो सनत कुमार जी बोल रहे थे कि महाराज दशरथ जब अपुत्र को होंगे तो इस प्रकार वो अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान करेंगे, किंतु उस अनुष्ठान यज्ञ को सफल बनाने के लिए उनको ऋष्यशृंग मुनि को निमंत्रित करना हो और ऋष्यशृंग मुनि जब आएंगे तब महाराज दशरथ का ये अश्वमेध यज्ञ सफल हो। तो ये ऋष्यशृंग मुनि कैसे आएंगे क्योंकि महाराज दशरथ ऋष्यशृंग मुनि के बारे में नहीं जानते थे। तो सुमंत्र ने बताया कि वस्तुतः ये ऋष्यशृंग मुनि वन में रहते हैं अपने पिता के साथ एकांत में और उनके पिता के साथ एकांत में रहने के कारण उन्होंने उनके पिता से सारे वेद उपनिषद आदियों का ज्ञान प्राप्त किया है और वो तपस्या में भी बहुत पारंगत है। इस प्रकार उनके पिता जो विभंडक ऋषि हैं जिनको मृग ऋषि भी कहा जाता है तो उनके पिता ऋष्यशृंग मुनि को पास में रखते थे सदा सर्वदा और उनको वेदों की शिक्षा देते थे। इसलिए ऋष्यशृंग मुनि ने उनके पिता के अतिरिक्त और किसी व्यक्ति को अपने जीवन काल में नहीं देखा। तो सुमंत्र जी कह रहे थे महाराज दशरथ से कि जब महाराज रोमपद के राज्य में अकाल पड़ा बहुत वर्षों तक वर्षा नहीं हुई, वर्षा के अभाव में जनजीवन ये दुर्दशा ग्रस्त हो गया। तो महाराज रोमपद के राज्य में तो महाराज रोमपद सोच रहे थे कि मेरे कारण ही मेरे राज्य में अकाल पड़ा है, क्योंकि जब कभी कोई दैवी कृपा देखा जाता है किसी राजा के राज्य में तो राजा को दोषी ठहराया जाता है
इसलिए क्योंकि राजा ने कोई पाप कर्म किया हो जिसके कारण उस राज्य में दैवी दुर्पाक दृष्टिगत होता है और प्रजा दुखी होते हैं। ये राजा के कारण प्रजा दुखी होते हैं। तो सुमंत्र ने कहा कि जब महाराज रोमपत के राज्य में अकाल पड़ा था ने मंत्रियों को बुलाया, ब्राह्मणों को बुलाया और उनसे परामर्श ग्रहण किया, तो उन्होंने कहा कि मेरे पापों के कारण, महाराज रोमपत ने कहा कि मेरे पापों के कारण मेरे राज्य में अकाल पड़ा है, वर्षा नहीं हो रही, इसलिए जनजीवन त्रस्त है, सब कष्ट भोग कर रहे हैं। तो महाराज रोमपद ने कहा कि मैं सोचता हूँ कि मैं अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान करूँगा और आप लोगों की राय क्या है, आप लोग क्या सोचते हैं, कैसे मेरा पाप दूर होगा, जनता को मुक्ति मिलेगी। तो ब्राह्मणों ने परामर्श दिया महाराज रोमपद को, कहा कि राजन आप यदि अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान करेंगे इससे तो आपका पाप दूर हो सकता है, और यदि ऋषिशृंग मुनि आएंगे आपके राज्य में तो ये आते ही आपके राज्य में ये अकाल दूरीभूत हो जाएगा और वर्षा होने लगेगी, इसलिए आप एक काम कीजिए, आप ऋषिशृंग मुनि को लाने का प्रयास कीजिए। तो महाराज रोमपद ने कहा कि ठीक है, यदि ऐसा ही है कि ऋषिशृंग मुनि हमारे राज्य में आने पर वर्षा होगी तो आप लोग जाइए, ऋषिशृंग मुनि को लेकर आइए हमारे राज्य में। तो ब्राह्मणों ने कहा कि महाराज ऋषिशृंग मुनि अपने पिता के साथ रहते हैं और उन्होंने अपने पिता के अतिरिक्त किसी दूसरे मनुष्य का अभी तक दर्शन नहीं किया, इसलिए संसार के बारे में उनको कोई ज्ञान नहीं है। और वहाँ पर हम जाकर उनको लाएंगे तो उनके पिताजी हम पर क्रोधित हो जाएंगे और हमें श्राप दे देंगे, इसलिए हम वहाँ पर जाकर ऋषिशृंग मुनि को ला नहीं सकते। तो महाराज द्रौपद ने कहा कि हो सकता है, तो ब्राह्मणों ने कहा कि आप एक काम कीजिए, आपके राज्य में जो सबसे सुंदर और युवावस्था में हो जो वेश्या, आप कुछ वेश्याओं को ऋषिशृंग मुनि को लाने के लिए भेजिए, वही लोग ऋषिशृंग मुनि को ला सकते हैं आपके राज्य में, और आप वेश्याओं को यथेष्ट पारिश्रमिक प्रदान करें। तो रोमपद महाराज राजी हो गए, उन्होंने बुलाया उनके राज्य में जो श्रेष्ठ वेश्याएं थी, जो युवावस्था में थी और सबसे सुंदर थी, उनको ये कहकर भेजा कि तुम लोग जाओ और किसी भी प्रकार ऋषिशृंग मुनि को मेरे राज्य में लेकर आओ। तो वेश्याओं ने महाराज रोमपद के आदेश श्रवण करते हुए तो ऋषिशृंग मुनि को लाने के लिए प्रस्तुत हो गए। तो ये
वेश्या हैं एक नौका में, गंगा नदी में एक नौका में बहुत सारी वस्तुओं को इकट्ठा किया। उसमें बहुत सारे खाद्य वस्तुएं थी, विशेष रूप से मीठे द्रव्यों थी, मिठाइयाँ। तो तरह तरह की मिठाइयाँ लेकर ये लोग चल पड़े। तो उस नौका में उनके रहने के लिए व्यवस्था की। तो ये जाकर जिस वन में रहते थे ऋषि सिंह मुनि गंगा जी के किनारे, तो वहाँ पर पहुँचे और नौका से उतर कर ऋषि सिंह मुनि का जो आश्रम था जहाँ रह रहे थे, उस आश्रम के पास अपना एक आश्रम बनाया और वहाँ पर समय की प्रतीक्षा करने लगी ये वेश्या। तो एक दिन ऋषि सिंह मुनि के पिताजी कहीं वन में गए थे कुछ फल मूल और यज्ञ सामग्री आहरण करने के लिए, और ऋषि सिंह मुनि अकेले थे आश्रम। तो वो आश्रम से निकल आए और निकल कर देखा कि उनके आश्रम के पास और एक आश्रम है, वहाँ कुछ लोग रह रहे हैं, जबकि उन्होंने किसी दूसरे व्यक्ति को, अपने पिता के अतिरिक्त किसी दूसरे व्यक्ति को अभी तक नहीं देखा था। तो पहली बार ऋषि सिंह मुनि इन वेश्याओं को देख रहे हैं, क्योंकि उन्होंने और किसी को देखा नहीं था, इसलिए वो पुरुष और स्त्री में अंतर क्या है वो भी नहीं जानते ऋषि सिंह मुनि। तो जब इन वेश्याओं को देखा कि एक दूसरे आश्रम में ये वेश्याएं रह रही हैं, तो उन्होंने सोचा कि ये कोई दूसरे मुनि लोग यहाँ पर रह रहे हैं इस आश्रम। तो ये ऋषि सिंह मुनि उस आश्रम में जाकर पहुँच गए। तो जब वहाँ पर पहुँचे तो ये वेश्याओं ने देखा ऋषि सिंह मुनि को, तो ऋषि सिंह मुनि ने इनको मुनि के रूप में सोचकर उनको अभ्यर्थना या आदर किया, उनको प्रणाम किया। तो और उनको निमंत्रित किया अपने आश्रम। तो वेश्याएं बहुत प्रसन्न हो गई क्योंकि इसी के लिए वो आई हुई थी। तो जब ऋषि सिंह ने निमंत्रण किया अपने आश्रम में, तो वेश्याएं उनके साथ चली आई इनके आश्रम। और उस समय ऋषि सिंह के पिताजी नहीं थे आश्रम में, तो ऋषि सिंह ने इन वेश्याओं के चरण धो दिए, जैसे किसी कोई अतिथि आते हैं घर पर, हम उनका स्वागत करते हैं चरण धोकर, बैठने के लिए आसन देकर, कुछ जल पीने के लिए और कुछ खाने के लिए दे। तो ऋषि सिंह मुनि ने ऐसे ही अभ्यर्थना उनका स्वागत किया अपने आश्रम, वैसे हमको बैठने के लिए आसन दिया और उनके आश्रम में कुछ फल मूल थे उसको अर्पित किया। तो इस प्रकार उनका स्वागत किया। तो वेश्याएं बहुत प्रसन्न हो गई उनके स्वागत से। तो उन लोगों ने ऋषि सिंह मुनि से कहा कि
हे मुनि श्रेष्ठ, आपके आतिथ्य से हम बहुत प्रसन्न हैं और आप जिस प्रकार आतिथ्य कर रहे हैं, अर्थात चरण धोना, बैठने के लिए आसन देना, कुछ फल मूल प्रदान करने खाने के लिए, तो वैसे कह रहे हैं कि आपके आतिथ्य से हमारा आतिथ्य कुछ अलग है। तो ऋषि संग मुनि नहीं जानते थे अलग आतिथ्य क्या होता। तो वैसे हमने ये कहकर एक एक करके सभी वैश्याओं ने ऋषि संग मुनि का आलिंगन किया और उन्होंने कहा कि यही हमारा आतिथ्य है। और ऋषि संग मुनि यही भी जानते थे कि पुरुष स्त्री में क्या अंतर है, वो तो उनको मुनि मान रहे थे। तो ये कहकर ये आलिंगन करके वैश्याएं फिर अपने आश्रम में चली गई। अब ऋषि संग मुनि के हृदय में जो सुप्त काम वासना थी वो जागृत हो गई और ऋषि संग मुनि अपने आश्रम में रह नहीं सके। वो सदा सर्वदा उन वैश्याओं के सुंदर रूप और उनके आलिंगन से प्राप्त सुख की चिंता करने लगे और रात को भी सो नहीं पाए ऋषि संग मुनि। तो इस प्रकार वो व्याकुल हो उठे उन वैश्याओं से मिलने के लिए। तो सुबह होते ही जब उनके पिताजी चले गए वन में फल मूल लाने के लिए, तो ऋषि संग मुनि तुरंत चले आए वैश्याओं के आश्रम में और वैश्याओं ने केवल आलिंगन नहीं किया था, उनको खाने के लिए मिठाइयाँ भी दी थी, जो मिठाइयाँ लेकर गए थे। और ऋषि संग मुनि ये मिठाइयाँ कभी उन्होंने अपने जीवन में खाई नहीं, क्योंकि फल मूल के आधार पर जीवन निर्वाह कर रहे थे वन में। तो ये मिठाइयों का आकर्षण और उनके आलिंगन का आकर्षण, जिसके कारण वो अपने आश्रम में रह नहीं सके। तो वैश्याओं के आश्रम में जब पहुँचे तो वैश्याओं ने उनका उसी प्रकार सादर सत्कार किया जिस प्रकार किया था उनके आश्रम में। और उन्होंने ऋषि संग मुनि से कहा कि आप यदि हमारे साथ चलेंगे हमारे एक आश्रम में जो चलनशील आश्रम है, चलता फिरता आश्रम है, वो नौका में आश्रम बना है। तो कहते थे कि हमारा चलता फिरता आश्रम है। तो वैश्याओं ने कहा कि आप हमारे साथ उस आश्रम में चले हैं तो आपको और तरह तरह की ये खाद्य वस्तु मिठाइयाँ आदि हम प्रदान करेंगे। तो ऋषि संग मुनि उनके कहने पर वो चले गए उनके साथ और वैश्याओं ने उनको नौका में बिठाकर गंगा नदी में उनको लेकर आ गए महाराज रघुपति के राज्य। और जैसे ही महाराज रघुपति के राज्य में ऋषि संग मुनि ने प्रवेश किया तो तुरंत वर्षा होने लगी उनके राज्य में। तो महाराज रघुपति को ये पता चल गया कि अब ऋषि संग मुनि हमारे राज्य में प्रवेश कर चुके हैं। तो जब ऋषि संग मुनि आए तो महाराज रघुपद ने उनका स्वागत किया और
उन्होंने अपनी पुत्री संता को विवाह में उनके हाथ में अर्पित किया। राज अंतपुर में ऋषि सिंह मुनि रहने लगे, राज ऐश्वर्य में। जब वो बहुत प्रसन्न थे, उस समय महाराज रोमपद ने ऋषि सिंह मुनि से कहा कि ये मुनि श्रेष्ठ, आपसे मैं एक अनुरोध करता हूँ, आप यदि हमारे अनुरोध को पूरा कर सकेंगे तो मैं बहुत प्रसन्न हूँ। तो ऋषि सिंह मुनि ने कहा कि बताइए आप क्या कहना चाह रहे हैं। रोमपद ने कहा कि आप मुझे ये आश्वस्त कीजिए कि आप कभी, आप और आपके पिताजी, ये दोनों मुझ पर कभी क्रोधित नहीं होंगे, क्योंकि रोमपद महाराज को भय था कि जब ऋषि मुनि को पता चलेगा कि किस प्रकार षड्यंत्र करके उनको लाया गया है तो वो क्रोधित होकर श्राप दे देंगे। इसलिए पहले से ही उन्होंने ये वरदान मांग लिया उनसे कि आप और आपके पिता हम पर कभी क्रोधित नहीं होंगे। तो ऋषि सिंह मुनि ने तथास्तु कर दिया, उनको आश्वासन दे दिया। उसके बाद उनका विवाह संता जी के साथ में वो रहने लगे वहाँ पर। तो इधर सुमंत्र जो कह रहे थे महाराज दशरथ से कि वही ऋषि सिंह मुनि अब रोमपद के राज्य में है, जो आपकी कन्या के पति हैं, तो आप जाइए उनके राज्य में और ऋषि सिंह को आपका अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान करने के लिए ले आइए, क्योंकि हमने जो श्रवण किया था सनत कुमार जी से, तो सनत कुमार जी ने उस समय कहा था कि ऋषि सिंह जाएंगे महाराज दशरथ के अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान करने के लिए और उस यज्ञ के पश्चात महाराज दशरथ के 4 पुत्र होंगे। इसलिए आप अब ऋषि सिंह मुनि को लाने के लिए प्रयास कीजिए। तो सुमंत्र के कहने पर महाराज दशरथ गए महाराज रोमपद के राज्य में और वहां जाकर 7 दिन तक निवास किया महाराज रोमपद के भवन में, क्योंकि वो बाल्य बंधु थे उनके। तो अंत में महाराज दशरथ ने अपने आने का अभिप्राय बताया। उन्होंने कहा कि मैं ऋषि सिंह को साथ ले जाना चाहता हूँ, क्योंकि मैं अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान कर रहा हूँ, आप यदि अनुमति दें तो मैं ऋषि सिंह को साथ लेकर चलूँ। तो महाराज रोमपद ने अनुमति दे दी और महाराज दशरथ ऋषि सिंह से कहा कि ये महाराज, मैं तो संता का पालक पिता, किंतु वास्तव पिता महाराज दशरथ है, वो आपको अब लेना चाहते हैं अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान के लिए। तो ऋषि सिंह मुनि राजी हो गए और महाराज दशरथ शांता और ऋषि सिंह मुनि दोनों को लेकर अपने राज्य में आए। अब जब अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान प्रारंभ हुआ और जो यश गया था भ्रमण के लिए वो अश्व लौट आया 1 वर्ष के पश्चात, और वो अश्व को अश्वमेध यज्ञ अनुष्ठान स्थल पर बांधा गया था उस अश्व। तो ऋषि सिंह मुनि ने ये अश्वमेध यज्ञ का, तो जब अश्वमेध यज्ञ का प्रारंभ हुआ और जब समय आया
पशु को यज्ञ में बलि देने के लिए। तो उस समय महाराज दशरथ की ज्येष्ठा रानी कौशल्या जी को ये कहा गया कि वो पशु को बलि प्रदान करे। तो कौशल्या ने एक तलवार लेकर जो अश्व बंधा हुआ था, तीन बार में उसके मस्तक को छेदन किया, अश्व के मस्तक। और उसके पश्चात उस अश्व की जो मेद या चर्बी जिसको बोलता है, उसको विश्वसंगमन ने यज्ञ अग्नि में डाला और उससे जो धुआं निकला, तो ऋषि सिंह मुनि ने महाराज दशरथ से कहा कि उस धुआं को आप सूंघिए। तो महाराज दशरथ ऐसा ही करने लगे और उस धुआं को सूंघने से उनके जो सारे पाप कर्म थे वो दूरीभूत हो गए। उसके बाद ऋषि सिंह मुनि ने उस अश्व के शरीर के सारे अंश को यज्ञ अग्नि में डाला। और जब अश्वमेध यज्ञ समाप्त हो गया और महाराज दशरथ ने सभी को भूरी भूरी दक्षिणा प्रदान की, और उसके पश्चात ऋषि सिंह मुनि ने महाराज दशरथ से कहा कि अब आपको उत्कृष्ट यज्ञ का अनुष्ठान करना है। तो पुत्रस्थ यज्ञ पुनः प्रारंभ हुआ अश्वमेध यज्ञ के बाद। तो पुत्रस्थ यज्ञ में जब पुण्याहुति दी गई, तो उस समय उस यज्ञ कुंड से यज्ञ अग्नि प्रज्वलित हो रही, उस कुंड से एक दिव्य पुरुष निकले। वो कृष्ण वर्ण के थे वो दिव्य पुरुष, और पीत वस्त्र धारण किए हुए थे और हाथ में और उनके शरीर में अलंकार सुशोभित हो रहे थे और हाथ में वो एक दिव्य पात्र पकड़े हुए थे जिसमें ये क्षीर स्वीट रैस स्कूल इसमें भरा था। तो जब वो निकले तो उन्होंने कहा कि महाराज दशरथ ने पूछा कि आप कौन हैं जो इस यज्ञ अग्नि में प्रकट हुए हैं। उन्होंने कहा कि मैं भगवान विष्णु का दूत हूँ और ये जो खीर लाया हूँ आप अपनी रानी तीन रानियों को प्रदान कीजिए, जिससे रानी पान प्राप्त करें। तो ये महाराज दशरथ के हाथ में देकर तो ये दिव्य पुरुष जो भगवान विष्णु के दूत थे वो अंतर्ध्यान हो। तो महाराज दशरथ परम प्रसन्न हुए इस खीर प्राप्त होकर। जब वो अपने रानी अंतपुर में गए तो उनके तीन रानियां कौशल्या, सुमित्रा और कैकेयी, कैकेयी सबसे कनिष्ठ रानी थी। तो इन तीन रानियों को महाराज दशरथ ने ये क्षीर प्रदान किया। तो इस क्षीर का आधा भाग महाराज दशरथ ने पहले कौशल्या को प्रदान किया और जो आधा भाग बचा उसका आधा अर्थात चार भाग से एक भाग महाराज दशरथ ने सुमित्रा को प्रदान किया।
और जो चार भाग से एक भाग बचा उसको दो भाग किया महाराज दशरथ ने। एक भाग कनिष्ठ रानी कैके को प्रदान किया और जो बच गया उसको फिर सुमित्रा को प्रदान किया। तो इस शेर को प्राप्त होकर तीनों रानियां गर्भवती हुई और इस प्रकार बारह महीने के बाद इस चैत्र मास शुक्ल पक्ष नवमी तिथि को दोपहर के समय भगवान श्री रामचंद्र कौशल्या जी के गर्भ से प्रकट हुए। जय श्री भगवान रामचंद्र की। और उसी दिन भगवान रामचंद्र प्रकट होने के कुछ समय के पश्चात उसी दिन कैकेयी जी के गर्भ से भगवान भरत प्रकट हुए। तो राम और भरत एक ही दिन में प्रकट हुए थे और दो दिन के बाद सुमित्रा ने दो जमज पुत्रों को जन्म दिया, लक्ष्मण और शत्रुघ्न। तो भगवान राम के दो दिन के बाद ये दोनों प्रकट हुए, लक्ष्मण और शत्रुघ्न। तो जब ये चारों कुमार प्रकट हुए तो महाराज दशरथ बहुत प्रसन्न हुए। जिस प्रकार भविष्यवाणी की गई थी सुमंत्र के द्वारा तो वही सत्य हुआ। तो महाराज दशरथ ने वशिष्ठ जी को जात संस्कार और नामकरण संस्कार आदि कराने के लिए प्रेरित किया। तो वशिष्ठ जी ने इन चारों कुमारों का नामकरण संस्कार करवाया 12 दिन के बाद। तो ज्येष्ठ पुत्र श्री राम, कौशल्या पुत्र श्री राम, कैकेयी के पुत्र भरत और सुमित्रा के दोनों पुत्र लक्ष्मण और शत्रुघ्न। तो ये दोनों कुमार बहुत सुंदर थे और वस्तुतः भगवान विष्णु के ये भगवान विष्णु ने अपने को चार भागों में विभाजित किया, अपने को विस्तार किया चार रूपों में, जो श्री राम भरत लक्ष्मण और शत्रुघ्न के रूप में भगवान विष्णु प्रकट हुए इन चार रूपों में। तो इस प्रकार जब चार कुमार प्रकट हुए तो वशिष्ठ जी ने इनका व्रतोपनयन संस्कार करवाया और उनको गुरुकुल में रखकर शिक्षा प्रदान की। तो इस प्रकार राम भरत लक्ष्मण और शत्रुघ्न ये चारों वेदों में समस्त शास्त्रों में विद्वान बन गए और उसके साथ साथ युद्ध विद्या में, धनुष चलाने में और संगीत गान करने में भी ये प्रवीण हुए। तो राम और लक्ष्मण ये दोनों की मित्रता ये स्वभाव सिद्ध थी, राम के बिना लक्ष्मण रह नहीं सकते थे और लक्ष्मण के बिना राम भी रह नहीं सकते। जब माता कौशल्या राम को खाने के लिए बिठाती थी तो भगवान राम अकेले नहीं खाते थे लक्ष्मण के बिना, वो लक्ष्मण को भी बुलाते थे। एक साथ दोनों सोते थे, एक साथ दोनों खाते थे और वन में जाते थे। तो
तो इसलिए राम और लक्ष्मण बहुत घनिष्ठ थे, एक के बिना दूसरा इस प्रकार जीवित नहीं रह सकता। उसी प्रकार भरत और शत्रुघ्न ये दोनों भी एक दूसरे के बिना जीवित नहीं रह सकते थे। तो इस प्रकार चारों कुमारों का बाल्यकाल व्यतीत हुआ और जब उनकी शिक्षा समाप्त हो गई तो महाराज दशरथ उनके विवाह के लिए सोचने लगे। तो आगे की कथा बहुत है, अब विश्वामित्र जी आएंगे भगवान राम लक्ष्मण को लेने के लिए ताटका वध और सीता विवाह प्रसंग आदि है। तो भगवान की कथा तो जैसे बता रहे थे अनंत हैं, हरि अनंत हरि कथा अनंत, भगवान की कथा अनंत हैं और हमारे पास स्वल्प समय है, इसलिए इस कथा को हम आज यहीं विश्राम देते हैं। हरे कृष्ण जय श्री रामचंद्र भगवान की, जय श्री भगवान रामचंद्र शुभ आविर्भाव तिथि महामहोत्सव की, जय श्री श्री राम भरत लक्ष्मण शत्रुघ्न की जय, जय श्री श्री सीताराम लक्ष्मण भक्त हनुमान की जय। निताय गौर प्रेमानंदे हरे कृष्णा, जय रामनवमी महामहोत्सव की। गुरु महाराज ने बहुत सुंदर तरीके से हमें भगवान रामचंद्र के पूरे केवल उनके जन्म के बारे में नहीं, उनके जन्म के पूर्व जो इतना इतिहास है, आप लोग कितने लोग जानते थे ये सारा इतिहास, विशेष रूप से जो मुझे कोई पूछ रहे थे ये ऋषि सिंह का आश्रम किधर था जहाँ पे ये सब हुआ, तो उनको ज़्यादा वो इंटरेस्टिंग लगा। तो ये सारे जो पूर्व कथाएँ ये सब जो हमारे शास्त्र हैं उसमें हमारे आचार्य हैं गुरु गुरुवर्गन उसमें गंभीरतापूर्वक जाते हैं, उसका सार वस्तु वो सब निकाल के हमें वो हीरे मोती प्रदान करते हैं। और उसके बाद ये जो जन्म लीला है, तो आज भगवान रामचंद्र जी का जो जन्म उत्सव मनाया जा रहा है, तो ये पूर्ण रूप से हमारे चेतना में हमारे तो हम धन्यवाद ज्ञापन करेंगे गुरु महाराज जी का। एक बार हरे कृष्ण महामंत्र करते हुए श्री श्रीमद् भक्ति गौरनारायण स्वामी गुरु महाराज की। तो आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद, आप सब बहुत आग्रह के साथ श्रद्धा के साथ श्रवण कर रहे थे। तो अभी हमारा जो अगला कार्यक्रम है, अभी भगवान जी का महाआरती होगा और उसके बाद सभी के लिए सुंदर सुस्वाद महाप्रसाद है और आप लोग के लिए 5 मिनट डांसिंग कीर्तन होगा यहाँ पे, क्योंकि भगवान रामचंद्र जी का जन्म उत्सव है, तो आप लोग सब नृत्य करके यहाँ पे कीर्तन करने के लिए सब उत्सुक है कि नहीं? हाँ नहीं, हरिवर बोल रहे हैं। उससे पहले कुछ घोषणाएं हैं मैं करना चाहता हूँ। तो अभी तो हमारा जैसे ये रामनवमी कार्यक्रम आज बहुत सुंदर तरीके से पालन हुआ और इसके बाद जो आरती और प्रसाद के बाद हमारा जो अगला बड़ा उत्सव है जगन्नाथ जी का, तो जगन्नाथ जी यहाँ से निकलते हुए रास्ते में जाते हैं अपने भक्तों से मिलने के लिए, खुद निकल के जाते हैं, कौन सा उत्सव है? जय रथयात्रा महामहोत्सव की। तो इस बार हमारे इस्कॉन अनुकूल का एक ऐतिहासिक रथ यात्रा होने वाला है, क्योंकि आज तक जगन्नाथ जी इस गेट से बाहर नहीं निकले हैं रथ यात्रा के समय। तो एक बार जो घुसे हैं पहले तो बाहर थे, तो एक बार जो अंदर आए तो बाहर गए नहीं, तो इस बार वो बाहर जाने के लिए पूर्ण रूप से इच्छुक हैं। तो हमारा रथ भी इस बार बाहर से हमारे जो शिव मंदिर है मछिका शिव मंदिर वहां से होते हुए रास्ते में
सारे भक्तों को दर्शन देते हुए जलासिंगा वासियों को दर्शन देते हुए वहां पे चलेंगे। जय जगन्नाथ स्वामी की। तो इतना बड़ा आयोजन होने के लिए उसके लिए हमें योजना भी करना होगा, प्लानिंग। तो आज यात्रा का जो एक बैठक है मीटिंग, तो उसमें आप सभी को निमंत्रण है और सब लोग अपना अपना जो बहुमत जो अपना बहुमूल्य जो राय है और मत है वो आप प्रदान करेंगे। तो आप लोग सभी से अनुरोध है कि इस रथ यात्रा मीटिंग में आप सब लोग रहें। उससे पहले कुछ घोषणा है, तो पिछले संडे में जैसे मैंने कुछ घोषणाएं की थी कि हमारे उसी दिन एक हमारे भक्त ने मंदिर के भक्तों के लिए एक वॉशिंग मशीन जो है उन्होंने वो प्रदान किया था, तो बहुत बहुत उनके लिए हम आभारी हैं। तो उस दिन मैंने अभी अनाउंस किया था कि हमारे किचन जो के लिए रसोई के लिए गीजर की आवश्यकता है, 25 लीटर का गीजर। तो उसके तुरंत बाद मैंने देखा कि मेरे मोबाइल पे एक मैसेज आया है। तो हमारे यूट्यूब को भी बहुत धन्यवाद देना चाहिए कि यूट्यूब के माध्यम से भी बहुत सेवा हो रहा है। तो यूट्यूब से देख कर उन्होंने मैसेज किया कि मैं ये सेवा करना चाहता हूँ और उसके बाद तुरंत उन्होंने सेवा भेज भी दिया। तो गीजर के लिए जो सेवा था 25 लीटर का गीजर के लिए, तो सेवा राउरकेला से उन्होंने किया है। तो हम उनके लिए प्रार्थना करें। तो वो उनके परिवार ने ये सेवा किया है, तो उनके लिए एक बार हरे कृष्ण महामंत्र करके उनके लिए प्रार्थना करेंगे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। और उसके बाद फिर हमने अनाउंस किया था कि हमारे ठाकुर जी जो है राधा श्याम सुंदर जी, तो उनको एक नए जो है सीप यंत्र एसी उसका आवश्यकता है, गर्मी बहुत है। तो ऐसे ही मेरे मन में चल रहा था, तो मैंने रात को ऐसे ही हमारे बहुत बड़े शुभ चिंतक हैं उनको मैंने बताया। तो उन्होंने कहा कि अरे इसमें तो पहले से इसको हमें लगाना चाहिए। तो नेक्स्ट दिन सुबह ही उन्होंने वो एसी खरीद के खुद उन्होंने मंदिर भेज दिया। प्रॉपर एक बड़ा सा एसी उन्होंने भेज दिया और वो केवल मंदिर के निर्माण के बारे में भी बहुत उनका चिंता है और उनकी पत्नी विशेष रूप से माता जी वो बहुत हर दिन वो अग्निहोत्र यज्ञ करती है अपने घर में और हमारे मंदिर के लिए पूजा करती है। तो मैं अनुरोध करूंगा, तो हमारे बीच में श्री राजकुमार शुक्ला जी, तो प्रभु जी इस अंगुल के बहुत बड़े उद्योगपति हैं और प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं।